नमस्कार दोस्तों, वेलकम है आपका फिर से मेरे यूट्यूब चैनल ऑसी एस्ट्रोलॉजी में। मैं नीतू सिंह। दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की जानकारी मिलती रहे। स्वप्न शास्त्र में आज हम चर्चा करेंगे कि सपने में बारिश होते हुए देखना कैसा होता है। सपने में बारिश होते हुए देखना बहुत ही शुभ माना गया है। ये बहुत ही अच्छा सपना माना गया है। इसका अर्थ होता है भविष्य में आपके पास धन की वर्षा होने वाली है। लेकिन आप अगर ये देखते हैं कि बारिश सिर्फ आपके घर में हो रही है, इसका अर्थ होता है आपके घर में झगड़े और कलह होने वाले हैं। तो ये दोस्तों थी जानकारी सपने में बारिश देखना कैसा होता है। उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद आई तो मेरी वीडियो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। फिर मिलेंगे। जय माता दी।